हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मानसा सफ़ायर का स्टार्टिंग प्रॉब्लम। ठीक है, प्रॉब्लम क्या है वो मैं पहले बताता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मानसा सफ़ायर है, इसका प्रॉब्लम है ये क्लस्टर में चेकिंग में लाइट नहीं आ रहा और सेल्फ पे है और स्टार्ट नहीं हो रहा। ठीक है, टाटा का सफ़ायर गाड़ी है, मानसा सफ़ायर। इसका प्रॉब्लम है मेन दोस्तों, क्या मानो इसमें है ना, एक अर्थिंग का प्रॉब्लम है। ये देखिए, ये नेगेटिव टर्मिनल है इसका, है ना, इसका ये वायर है ना, ये वायर अर्थिंग का, ये वायर सड़ गया है। इसको अभी टच करेंगे ना, इसका ये अर्थिंग का प्रॉब्लम है। ये अर्थिंग है ना, ये अर्थिंग प्रॉब्लम, इसको टच करेंगे ना तो अपना गाड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये बराबर हो गया ना, अभी ये गाड़ी स्टार्ट भी हो जाएगा। ठीक है, मतलब वो अर्थिंग वायर चेंज कर देंगे तो अपना प्रॉब्लम सॉल्व। अभी इसको लगा के ये बॉक्स में जाएगा। पीछे देखो, बराबर है ना। ये इसका दूसरा लोकेशन है, यहाँ पे टाइप होगा। अभी हम देखेंगे अपना प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। ये देखिए दोस्तों, सब चेकिंग में भी आ गया, एयर बैग का लाइट खाली है। प्रॉब्लम अपना सॉल्व, एयर बैग का कुछ प्रॉब्लम है वो देखना पड़ेगा।